नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल हिमांशु टेच ऑफिशियल पर। आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि आप सभी वायरल ट्रेंडिंग और इंगेजिंग साउंड इफेक्ट को बिना कॉपीराइट फ्री डाउनलोडिंग कर सकते हैं और अपने वीडियो को इंगेजिंग बना सकते हैं, जो कुछ इस प्रकार से है। चलिए हम देख लेते हैं। अबे साले। एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? चलिए हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं। सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और यहाँ सर्च करेंगे माई स्टैंड। सर्च करने के बाद पहली वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद हम उस साउंड को डाउनलोडिंग कर लेंगे जिसे हमें काम है, मतलब हमको जिसे यूज करनी है। यहाँ यूज और आप यहाँ ऊपर से सर्च भी कर सकते हैं, सर्च बार पर जाके। अबे साले। इसे आप शेयर के बटन पर क्लिक करके अपने फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप डाउनलोडिंग कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। मिलते हैं आप सभी को अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अबे साले।